बी ए फैकल्टी वेरी स्पेशलाइज्ड इन अकाउंटिंग. तो Thank you, sir. Good morning, all. In the last session, actually, we have started block 4, wherein we have done and discussed about the final accounts. And I have talked about the different adjustments, if you guys remember, that what in final account the different adjustments are done. Today, the last part of block 4, that is the cash flow statement. Am I audible? Are the people able to listen to me properly? Yes, you are audible. Okay. Please go ahead. Sure, sir. Okay. So in this class, we will discuss the last part of block 4, that is the cash flow statement. So before discussing on the cash flow statement, let me discuss few things, that why cash flow statement and what is it? Okay. First of all, let's discuss few terms which is important or essential to be known before we talked about cash flow statement. First one is the financial statement. Generally, cash flow statement is a method in your financial statement analysis. So what is financial statement? When we talk about financial statement, these are the statement, either it is in the form of profit and loss account or an income statement or balance sheet. These three are considered to be the financial statement of a company. Once again, I repeat, financial statement means any statement which shows the assets and liabilities of a company, which shows about the profit and loss of a company. It can be either a profit and loss account, it can be either a balance sheet, or it can be either an income statement. It is important that these financial statements should be analyzed. These analyses are important because, you know, there are different stakeholders of company. The stakeholders may be either shareholders, they are sometimes internal, that is your management of the company. These management, the other stakeholder, the shareholder, the employees, everybody needs to take some decisions regarding the company. And specifically, when I talk about financial statement analysis, specifically these analyses are done by management of the company. Management needs to take certain decision of a company. What kind of decision? Decision if a company is producing something, whether that is profitable or not. If the company is producing two to three types of items, which are more profitable, which are not profitable. If the company want to expand, if the company wants to, you know, open more of their branches, if the company is not in a profitable position, which branches should be closed or which new methods should be used. If the company is not very much machine oriented, then maybe new techniques should be used. So there are many important managerial decisions which a company needs to take. For that reason, it is important by the management to analyze those financial statements. So financial statement analysis means analyzing the profit and loss account and balance sheet in such a way so that the upper level management, the middle level management can take decisions regarding the company, and a goal can be set, which should be tried by every employee at every level to meet that goal so that the company can remain in the business for a long time.
You can see as I am presenting that there are different methods or devices that how your financial statement analysis can be done. There are seven methods which are given. We have comparative statement, we have trend analysis, common size statement, funds flow, cash flow, ratio and cost volume profit. I'll be discussing few of the things and mostly I will be focusing on your funds flow and cash flow. Starting with the first one, comparative statement. Comparative statement means it is a statement which is used to compare the income statement or the profit or loss account of two periods. The period can be either annual, it can be either on year basis, it can be on quarter basis, it can be semi-annual. Okay, so comparative statement analysis means it is a comparison of two statement, either income statement or your balance sheet are compared, keeping one of the year as base. I have given an example also, just see. You can see in this example that we are given with the balance sheet of 2 year. One is 2008 and the other is your 2007. Okay, so what comparative balance sheet does or what comparative analysis done? One of the year is taken as base year. In this particular illustration, 2007 is taken as a base year and 2008 is compared with 2007 to see that what is the change in the working or in the asset or liabilities of the company. Generally, it can help out in company in comparing whether they are in a progressive mode or they are in, you know, fluctuating mode or they are in same scenario. So generally, comparative analysis helps a company in comparing and checking out their growth. Okay. Next, we have, you can see that here what it has been done. 2007, for example, fixed asset is given 60 lakhs and 2008 it's given as 72 lakhs. So absolute change is the first. Absolute change means it is the difference between your current year figure minus your previous year. In the current year, the fixed asset is 72 lakhs, whereas in your fixed, we have 60. So a difference is taken, which is 12. And when it is taken in case of your percentage, what has to be done? The absolute change, that is 12 lakh divided by the previous year figure, that is 60 lakh into 100 when we do, we get the percentage change. So when these kind of analysis is presented to the management, upper level management in taking decision, so it's easy for them to understand that whether the company is in a growing position or in a declining position or what decision they should take seeing the comparison. Okay, because you know the upper and lower level management, they do not have every, upper level management would not have every idea of every accounting figure. For example, when I'm talking about balance sheet, we know that balance sheet is prepared as per certain format. And it is not that everyone who is at the upper level will understand what the balance sheet is. And you know, profit and loss account, we know it is prepared to find out profit and loss of a company. So sometimes using more usage of technical terms becomes difficult on the part of the upper level management in understanding. So what the lower level management and you know, middle level management does, they present these financial statement in a graphical manner or in a tabular manner so that upper level management and the management which needs to take decision, they can take the decision without more of technical language and they can understand it properly. You can see here how the comparative analysis has been given. Even a person who does not have a technical knowledge can at least understand that what comparison has been done and what should the management do. If fixed asset is increasing, whether it's good for a company or not, they can take decision without having much of the technical idea. Next, we have trend analysis.
trend analysis is also somewhat similar to comparative. Only difference is that when we were doing comparative, we are having, you know, comparison of two periods on only. Either it is a 2 year comparison or it is a 2 quarter comparison, but only two figures are given to us. But in case of trend analysis, more than two figures are given to us, in which one figure is taken, in which one figure is taken as a base year and the others are compared accordingly. In the illustration given, you can see that we are given with the 5 year data of a company, wherein the sales figure, the stock figure and the profit before tax is given to us. It is already mentioned in the question that 2004 has to be taken as a base year. So what you will do, 2004 will be taken as the base year, and taking the base year as 100, whenever any year is taken as a base year, the figure will be taken as 100 because we need to calculate the percentage. So it will be taken as 100 and all the figures of that base year will be taken in the denominator and the other will be compared. So you can see that trend analysis actually helps in finding out the trend for a particular, you know, years, for a number of years, that what is the situation of the company. You can see that here we are given with the amount and the trend percentage. Here we can see that if we take sales is increasing. It was 100% for 2004 because it is a base year. As compared to 2004, in 2005, the sales has increased to 124. That means it is increasing as compared to 2004. And similarly, if you see profit before tax, you can see that it was 100%. Then as compared to 2004, it has increased to 136, 143, 164, 2009. So what is the percentage change in the years that can be understood and that can be seen? That means management can understand that what is the scenario of the company. Next, we have common size statement. Common size statement is a little different one. In case of common size statement, you know, this statement analysis can either be for income statement or profit and loss account, or it can be for balance sheet. Whatever illustration I have taken, these are all for your balance sheets. Okay, so in common size statement, what happens that the total figure, if it is a case of balance sheet, we know that in case of balance sheet, the liabilities and the assets total are always the higher, and the assets total and the total of liabilities are always equal in balance sheet. For that reason, the total will be taken as 100. Okay, the total will be taken as 100 and others will be compared. The other assets and liabilities will be compared with that of 100. For example, you can see in the illustration, we are given that our total assets is 4,38,000. Liability is also 4,38,000. What has been done? It is a comparison of S and company and between K and company. Okay, this common size balance sheet is a comparison of S and company and K and company. The total asset has been taken as 100 for S and company and also for K and company. The total of S and company is 438. That will be taken as the denominator and every item will be compared. Generally, this common size statement actually gives us the idea that what is the contribution of every item in terms of percentage to the total. Hello? Okay. Your common size actually gives the idea that what is the contribution of each and every item in terms of percentage to the total assets. Similarly, for total liabilities also, it is giving an idea that what is the contribution of individual liabilities in making the total of liability. I think you people are clear. Once again, I repeat,
फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस हैव डिफरेंट मेथड्स. वी हैव कंपेरेटिव. कंपेरेटिव मीन्स इट इज अ कंपेरिशन फॉर टू पीरियड्स. ओके, द टू पीरियड्स कैन आइदर बी एनुअल, इट कैन बी सेमी एनुअल, और इट कैन बी अ क्वार्टर. इट्स अ कंपेरिशन बिटवीन द टू. इन केस ऑफ ट्रेंड व्हेन मोर देन टू पीरियड्स और टू इयर्स आर गिवन टू अस, तो जनरली वी कैलकुलेट और टेक द ट्रेंड इन विच वन ऑफ द ईयर इज टेकन एज अ बेस ईयर, एंड देन अ कंपेरिशन इज मेड सो दैट अ ट्रेंड कैन बी अंडरस्टूड that whether it is a growing trend or a declining trend or a fluctuating trend or a constant trend. And common sizes, it is generally prepared to find out the contribution of each and every item to the totality. When it is a case of income statement, for example, here I have taken the balance, common size of a balance sheet, but when it is that you have to prepare a common size of income statement or profit and loss account, generally sales is taken as 100. That will be taken as 100, and every individual item, whether it's expenditure or income or profit or tax, whatever, that will be taken as the contributory items. Next, coming to the funds flow statement. If you remember, when I discussed, I said methods of financial statement, we have understood or discussed few things about your comparative, we have discussed about trend, then we have discussed about common size. Now comes to your main topic, that is your funds flow and cash flow analysis. Let me start with the funds flow first. If you understand the funds flow, and why have I taken the funds flow statement? The reason being, whenever we discuss about cash flow, funds flow has to be discussed because these are like sisters. Okay, these methods are like sisters. For that reason, I need to discuss about funds flow statement also. What is funds flow statement? Funds flow statement means it is a statement generally prepared to find out the reasons for changes in financial statement. Once again, I repeat, funds flow statement is prepared to find out the reasons for changes in financial statement. For example, see, here when I have taken the balance sheet, the comparative one, you can see there is a change in the equity share capital. There is a change in the fixed asset. It was 72, now it is 60. There is a change in your reserve and surplus, 12, then it is 10 lakhs. You can see that in both the year, there are certain changes. When we do different methods, comparative or trend or your common size, we just calculate that what is the change. But why is the change? It is found out in case of your funds flow statement. Funds flow statement is prepared to find out the reason for change, that why there is a change in fixed asset, whether it is purchased or it is sold or we have thrown it out, or what is the problem, what is the reason that we have a change in the figure. So generally your funds flow statement is prepared to find out the change in the financial statement. Here you can see I have given a graph, or a diagram is shown, that which flow of funds should be considered in case of your funds flow statement. It is said that wherein a transaction, both the items involved are current. Once again I repeat, if in case of a current or current liability, or it can be either a fixed asset or fixed liability, then it is not considered to be a flow of fund. Once again I repeat, any transaction wherein there is both the items involved are current assets or current liabilities, or it is a fixed asset or a fixed liability, those type of transaction will not be considered in case of your flow of fund. Fund is not considered to be flown when both the items involved are either current or fixed.
flow of fund will be considered only when one of the item is current and the other is fixed. Once again, I repeat, flow of fund will be considered only when one of the item is considered fixed and the other is a current. Both cannot be done. Here you can see also in the diagram also it is depicting that when the transaction is from current asset to non-current or fixed, then it is a flow of fund. When it is from current to non-current liability also, it is a flow of fund. But when it is a case of current asset to current liability, it is not a flow of fund. Similarly, when it is a non-current asset to non-current or fixed asset to fixed liability, it is also not a flow of fund. So flow of fund means only when one item involved is a current and the other involved is a non-current. In case of your funds flow statement, there are two steps. Funds flow statement is prepared in two steps. One step is statement of changes in working capital. The other is statement of sources and application of fund. Let me start with the first one, statement of changes in working capital. So before discussing statement of changes, let us discuss what is working capital. Working capital means it is the day-to-day expenditure of the company. Working capital means it is the day-to-day expenditure of a company. Okay, when the working capital can either be a gross working capital. Gross working capital means when total current asset of company is taken, then it is termed as working capital. Once again, I repeat, working capital means day-to-day expenditure of a company. It is calculated in terms of method. If it is a case of gross working capital, total of current asset will be taken. When total of current asset is taken, it is referred to as gross working capital. And second is net working capital. Net working capital in method means it is a difference between current assets and current liabilities. Once again, I repeat, working capital ka matlab hota hai day-to-day expenditure of a company. Company jo bhi day-to-day expenditure karta hai, उसको हम वर्किंग कैपिटल बोलते हैं. हम उसको मेथड या फॉर्मूला में कैलकुलेट करते हैं. जब हम ग्रॉस वर्किंग कैपिटल का बात करते हैं तो ग्रॉस वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है टोटल करंट एसेट ऑफ अ कंपनी. करंट एसेट क्या है, आप ऑलरेडी फाइनल अकाउंट में इसको पढ़ चुके हैं कि करंट एसेट का मतलब होता है कोई भी एक ऐसा एसेट जो कंपनी के पास मोर देन विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड में यूज हो जाता है. कोई भी ऐसा एसेट या प्रॉपर्टी जो कंपनी विद इन एक साल यूज कर लेता है, हम उसको करंट एसेट बोलते हैं. जैसे कि आपका कैश, बैंक बैलेंस, ठीक है, डेटर्स, बिल रिसीवेबल, ये सारा जो होता है ये होता है आपका करंट एसेट. नेटवर्किंग कैपिटल का मतलब होता है ये एक डिफरेंस है बिटवीन द करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी. करंट लाइबिलिटी क्या होता है, कोई भी ऐसा लाइबिलिटी जो कंपनी को विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड पे करना पड़ता है. वंस अगेन आई रिपीट, करंट लाइबिलिटी का मतलब होता है कि एनी लाइबिलिटी विच द कंपनी हैज टू क्लास करंट लाइबिलिटी का मतलब होता है कि एनी लाइबिलिटी विच हैज़ टू बी पेड विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड. जनरली जब हम क्रेडिटर्स का बात करते हैं, हमको विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड उसको पे करना पड़ता है. ठीक है, हम जब भी बात करते हैं हमारा बिल्स पेएबल का, तो उसको हमको वन अकाउंटिंग पीरियड में पे करना पड़ता है. तो कोई भी ऐसा लाइबिलिटी जो कंपनी बाउंड है विद इन वन अकाउंटिंग पीरियड में उसको बेयर करने का, तो उसको हम बोलते हैं करंट लाइबिलिटी. तो नेट वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है डिफरेंस बिटवीन करंट एसेट एंड करंट लायबिलिटी. ओके, हम अभी जो स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल पढ़ रहे हैं उसमें जनरली व्हाट वी टेक इज नेट वर्किंग कैपिटल, दैट इज द करंट एसेट माइनस करंट लायबिलिटी. सिंपल थिंग इज दैट व्हेन
an increase in current asset, it will lead to increase in your working capital. Whenever there is an increase in your current asset, it will lead to an increase in working capital. Okay? When there is a decrease in current asset, it will decrease your working capital. ये बहुत ही important है. इसको please, if possible, please note it down. That sometimes student get confused that what is the effect of increasing or decreasing current asset and liability. So better to note this down. That as because working capital is a difference between your current asset and liabilities. So if there is an increase in your current asset, your working capital will increase. If there is a decrease in your current assets, your working capital will decrease, because these are directly related. Current asset and working capital are directly related. When coming to the current liability, if your current liability increases, there is a decrease in working capital. अगर आपका current liability बढ़ता है तो आपका working capital कम हो जाता है. और वहीं पे when there is a decrease in current liability, there is an increase in working capital. यानी जब आपका current liability घटता है तो आपका working capital बढ़ता है. That means there is an indirect or opposite relation between your current liability and working capital. Okay? So statement of changes in working capital is generally prepared to find out the impact of your current asset and current liability, and it is prepared to find out whether there is an increase in your working capital or there is a decline in your working capital. क्योंकि working capital का literal meaning होता है day to day expenditure of a company. इसलिए इस चीज़ को याद रखिए कि अगर एक company का working capital बढ़ता है, यानी कंपनी का खर्च बढ़ जा रहा है, और वहीं पे अगर आपका वर्किंग कैपिटल घटता है, इसका मतलब है कि कंपनी का खर्च कम हो गया है. वंस अगेन आई रिपीट, अगर वर्किंग कैपिटल इज इंक्रीजिंग, दैट मीन्स एक्सपेंडिचर ऑफ अ कंपनी इज इंक्रीजिंग. बट व्हेन वर्किंग कैपिटल इज डिक्लाइनिंग, दैट मीन्स एक्सपेंडिचर हैज डिक्लाइन एंड इट इज अ गुड साइन फॉर अ कंपनी. A statement is as such in your statement of schedules in changes in working capital, how it is prepared, you can see. सबसे पहले we are having a particular column wherein we have current assets, फिर है current liability, ठीक है. आपका previous year का period figures रहेगा, current year का figure रहेगा, increase या decrease होगा, ठीक है. अगर आपका current asset बढ़ रहा है तो आपका इम्पैक्ट ऑन वर्किंग कैपिटल क्या होगा, वो भी बढ़ जाएगा. और अगर आपका करंट एसेट घट रहा है तो इम्पैक्ट क्या होगा, आपका करंट वर्किंग कैपिटल घट जाएगा, ठीक है. लेट मी शो यू दिस इन एन एग्जांपल. ओके, हियर यू कैन सी दैट वी हैव कैश. सिर्फ आप स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल देखो, यहाँ पे कैसा दिया है. हमको पता है कि करंट असेट कैश, डेटर्स या स्टॉक होता है, ठीक है. आप उसमें देख सकते हो कि आपको दो फिगर, प्रीवियस पीरियड फिगर और आपका करंट पीरियड फिगर दिया हुआ है, ठीक है. तो आपका प्रीवियस फिगर में, ठीक है, आपका दिया हुआ है प्रीवियस फिगर, ठीक है, 1,10,000 फॉर एग्जाम्पल दिया है, और आपका 2007 का 1,70,000 दिया है. आप देख सकते हो कि कैश जो है वो 110 से 170 हो गया है. दैट मीन्स देर इज़ एन इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, देर इज़ एन इंक्रीज इन एसेट. और इम्पैक्ट ये है कि अगर आपका करंट एसेट बढ़ता है, दैट मीन्स योर वर्किंग कैपिटल ऑल्सो इंक्रीजेस. इसीलिए आप देख सकते हो आपका इफेक्ट ऑन वर्किंग कैपिटल में 60,000 लिखा है. जब आपका केस आता है डेटर्स, जो कि एक करंट एसेट है, वो भी, ठीक है, आप देख रहे हो 2006 में इट वॉज 160 एंड नाउ इट इज 150. यानी कि देर इज अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल. और अगर डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल होता है तो आपका इम्पैक्ट क्या होता है, देर इज अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल. क्योंकि आई सेड कि आपका करंट एसेट इज डायरेक्टली और यू नो डायरेक्टली रिलेटेड टू वर्किंग कैपिटल. अगर करंट एसेट बढ़ेगा, वर्किंग कैपिटल पे इम्पैक्ट होगा, वो बढ़ेगा. अगर आपका करंट एसेट घटेगा तो वर्किंग कैपिटल पे इम्पैक्ट होगा कि वो घटेगा. आप उल्टा केस है आपका लाइबिलिटी के लिए, क्योंकि आप लाइबिलिटी में देख सकते हो
आप लाइबिलिटीज पे देख सकते हो कि आपका 1 लाख था और अभी 70 हो गया है, यानी कि देर इज अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल. एंड व्हेन वी डिस्कस आई सेड कि इफ इट इज अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल देन देर विल बी एन सॉरी वेर देर इज अ डिक्रीज इन करेंट लाइबिलिटी देर विल बी एन इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल. आप देख सकते हो जब आपका 1 लाख से 70,000 हो गया तो उसमें क्या हुआ, आपका इम्पैक्ट में हम इंक्रीज कॉलम में शो कर रहे हैं कि 30,000 हुआ है. ठीक है, तो इसका यही मतलब है कि व्हाट वी डिस्कस्ड एज यू कैन सी इफ देर इज एन इंक्रीज इन करेंट एसेट आपका वर्किंग कैपिटल बढ़ता है, इफ देर इज अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल करेंट एसेट आपका घटता है, अगर इंक्रीज करेंट लाइबिलिटी है वो घटेगा और डिक्रीज है तो बढ़ेगा. इस चीज को प्लीज याद रखिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है और इस तरीके का फॉर्मेट आपको बनाना है. ठीक है, ये आपका सेकेंड स्टेप है आफ्टर योर शेड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल. द सेकेंड स्टेप वी हैव स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड. ठीक है, जनरली इसको हम टी फॉर्म में बनाते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हो आपका सोर्सेस का मतलब होता है कहाँ से पैसा आया. ठीक है, अगर आपको याद हो कि मैं बोली आपको कि वाई डू वी प्रिपेयर फंड फ्लो स्टेटमेंट, वी प्रिपेयर फंड फ्लो स्टेटमेंट बिकॉज द कंपनी नीड्स टू फाइंड आउट वाई देर इज अ चेंज इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिटवीन टू पीरियड्स, वाई इज देर एन इंक्रीज और वाई देर इज अ डिक्लाइन इन अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट इन टू पीरियड्स. द कंपनी नीड्स टू नो द रीजन, फॉर दैट रीजन दे आर प्रिपेयरिंग. So this statement analysis is giving us sources and application wherein you can understand that what are the sources जहाँ से कि कंपनी के पास पैसा आ रहा है, जहाँ से मास्क पहन के जहाँ पे कंपनी का पैसा आ रहा है, एंड एप्लीकेशन मीन्स जहाँ पे कंपनी पैसा यूज कर रहा है. ठीक है, आप देख सकते हो सबसे लास्ट सोर्सेज और एप्लीकेशन का आप सबसे लास्ट पॉइंट देखो, आपका लिखा है नेट डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल और आपका एप्लीकेशन में लिखा है नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, सबसे लास्ट वाला में देखो. ठीक है, आपको याद होगा अभी जब हम डिस्कस किए आई सेड कि आपका नेट डिक्रीज या डिक्रीज जो है वो निकलता है आफ्टर प्रिपरेशन ऑफ स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल. ठीक है, अगर देर इज अ नेट डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल यानी कंपनी का जब डे टू डे एक्सपेंडिचर कमता है तो कंपनी के लिए एक अच्छा बात है, वो एक टाइप का सोर्स है. ठीक है, और अगर आपका नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल है यानी कि कंपनी का अगर डे टू डे एक्सपेंडिचर बढ़ता है दैट मीन्स इट इज़ नॉट अ गुड साइन फॉर द कंपनी, इट इज़ नॉट अ गुड साइन फॉर अ कंपनी. फॉर दैट रीज़न क्या होता है कि कंपनी का एक्सपेंडिचर बढ़ता है, इसीलिए हम जब भी नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल होता है एज द एक्सपेंडिचर हैज इंक्रीज्ड तो हम उसको एप्लीकेशन में लिखते हैं, एंड व्हेन देयर इज अ डिक्लाइन इन वर्किंग कैपिटल इट इज़ कंसीडर्ड गुड सो इट विल बी टेकन इन केस ऑफ योर सोर्स. उसके बाद आप देखोगे डिफरेंट और सोर्सेस दिया है आपका फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन और फंड्स लॉस्ट इन ऑपरेशन. मैं आपको वो दो बताने से पहले बाकी आप देख लो, आपका इश्यू ऑफ शेयर कैपिटल दिखा है. इश्यू ऑफ शेयर कैपिटल का मतलब है कि अगर कंपनी मार्केट में और शेयर्स को इशू करती है तो उससे क्या होता है, कंपनी को पैसा मिलता है, तो कंपनी के लिए एक सोर्स ऑफ फंड है. अगर कंपनी डिबेंचर को इशू करती है यानी कि पब्लिक से लोन लेती है तो भी कंपनी को पैसा मिलता है. अगर कंपनी दे आर रेजिंग लॉन्ग टर्म लोन यानी वो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से अगर कुछ लोन ले रही है तो फिर उनका पैसा मिलता है. ठीक है, तो ये कंपनी के लिए एक सोर्स है. फिर कंपनी कभी कभार कुछ पार्टली पेड अप शेयर है, जैसे शेयर का दाम अगर 10 रुपीज है और अभी तक शेयर होल्डर सिर्फ 8 रुपीज दिए थे. ठीक है, तो सोचो बाकी 2 रुपीज अभी वो पे कर रहे हैं इस साल, तो अगेन इट्स अ सोर्स टू द कंपनी. अगर कंपनी के पास कुछ ऐसा फिक्स्ड एसेट है जो कि कंपनी के काम में नहीं आ रहा है तो कंपनी कभी कभार क्या करती है, उसको बेचती है. तो जब बेचती है तो अगेन कंपनी को पैसा मिलता है, अगेन इट इज़ अ सोर्स. ठीक है, तो सोर्सेज का मतलब होता है कहाँ कहाँ से कंपनी को पैसा मिला, और एप्लीकेशन का मतलब होता है कहाँ कहाँ पे कंपनी उस पैसे को यूज़ करती है. ठीक है, सोर्सेज है आपका इनफ्लो,
और एप्लीकेशन है आपका आउटफ्लो. ठीक है, सोर्सेस इज द इनफ्लो एंड एप्लीकेशन इज द आउटफ्लो. ओके, हम जो डिस्कस कर रहे थे अबाउट जो ये स्टेटमेंट आप देख रहे हो सोर्सेज एंड एप्लीकेशन, इसका सबसे लास्ट वाला मैं आपको बता दी कि नेट डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल क्या होता है, नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल क्या होता है, जो कि हमको स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल से मिलता है. ठीक है, आपका जो सबसे पहला दिया है फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन या फंड्स लॉस्ट इन ऑपरेशन, ये जनरली हम फाइंड आउट करते हैं आफ्टर प्रिपरेशन ऑफ एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का मतलब क्या होता है मैं आपको बताती हूँ. हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. मैं बोली कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है, आइदर हम उसको इनकम स्टेटमेंट को एनालाइज करेंगे या फिर प्रॉफिट एंड लॉस को एनालाइज करेंगे या फिर बैलेंस शीट को करेंगे. ठीक है, कंपनी ये मानकर चलती है कि जो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, आप मार्क करोगे कि बहुत बार प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ऐसा कुछ आइटम्स दिया रहता है जो कि कंपनी का एक्चुअल ऑपरेशन नहीं होता. इसका मतलब है जो कि कंपनी का एक्चुअल काम नहीं है. ठीक है, जो कि कंपनी का एक्चुअल काम नहीं होता है. ठीक है, तो कंपनी उसको लेती है, जैसे कि मैं बात की कि कंपनी के पास कुछ, सोचो कोई कंपनी का काम नहीं है कि वो एसेट बेचे. ठीक है, एसेट का मतलब जैसे कि कंपनी ऑलरेडी एक मशीन खरीदी थी, रखा हुआ है, अभी वो मार्केट में नहीं चल रहा, वो नया कुछ और मशीन खरीदी, तो उसमें क्या वो मशीन वेस्ट हो रहा है, तो कंपनी क्या करेगी, उसको बेच देगी. तो उसको जब बेच दे रही है तो उसको उससे पैसा मिल रहा है, बट कंपनी का वो काम नहीं है, तो इट इज़ नॉन ऑपरेटिंग. ठीक है, तो एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का मतलब होता है एडजस्टिंग ऑल द आइटम्स विच इज नॉट द ऑपरेशन ऑफ द कंपनी. ठीक है, जो कि कंपनी का काम नहीं है बट कंपनी को आइदर उससे प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में वो सब चीज़ को लिया जाता है, उसको ऐड या माइनस किया जाता है. उसी तरीके से बहुत सारा ऐसा आइटम होता है जो नॉन फंड होता है. नॉन फंड का मतलब होता है ऐसा आइटम जहाँ पे एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं होता, हम बस उसको रजिस्टर में लिखने के नाम से लिख देते हैं बट ऐसा होता है कि वो एक्चुअल एक्सपेंडिचर नहीं है. ठीक है, तो कंपनी ये बोलती है कि जब हम अपर लेवल मैनेजमेंट को कोई भी एक डिसीजन लेने के लिए देते हैं तो उनको वो एक्चुअल फिगर्स देना चाहिए जो कि कंपनी एक्चुअल में कर रहा है. ठीक है, कुछ भी ऐसा फिगर जो कि कंपनी के ऑपरेशन के विद इन में नहीं आ रहा है या फिर जहाँ पे एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं हो रहा है, ऐसा आइटम्स को भी अगर हम देते हैं तो उससे क्या होता है, कंपनी का डिसीजन कभी कभार गलत हो जाता है जो कि कंपनी के लिए सही नहीं है. अगर मैनेजमेंट का डिसीजन कुछ भी गड़बड़ होता है किसी भी नॉन ऑपरेटिंग या नॉन फंड आइटम के लिए, तो वो चीज़ किसी भी कंपनी का एग्जिस्टेंस के लिए सही नहीं है. इसीलिए द सेकेंड स्टेप इज़ ये इम्पॉर्टेंट है कि एक कंपनी अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को एडजस्ट करे. एडजस्ट किससे करे, एक नॉन फंड आइटम से. नॉन फंड आइटम का मतलब होता है एनी आइटम विच इज़ नॉट एक्चुअली फ्लोइंग. नॉन फंड आइटम का मतलब होता है एनी आइटम जहाँ पे एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं होता. फॉर एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन. डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, इट इज़ अ रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ एसेट. बट ये जो रिडक्शन हम लिखते हैं, ये हम अपने आप से एक एस्टिमेशन लिखते हैं कि कंपनी का मशीन का दाम इतना घट गया, बट वो एक्चुअल में कितना घटा है वो हमको नहीं पता, और वो जो घटा है उसके लिए कंपनी कुछ पेमेंट नहीं करती, बट उसको हम एज एन एक्सपेंडिचर शो करते हैं. तो ये नॉन फंड है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे कोई फ्लो ऑफ फंड नहीं होता. ठीक है, कंपनी बहुत सारा आप लोग मार्क किए रिजर्व बनाती है, कभी कंपनी जनरल रिजर्व बनाई. ठीक है, कंपनी बहुत सारा रिजर्व्स बनाती है, तो जनरल रिजर्व बनाती है, कुछ एक सिंकिंग फंड रिजर्व बनाती है. रिजर्व का मतलब है कुछ पैसा प्रॉफिट से अलग काट के एज अ सेविंग रख लेती है ताकि जब भी ज़रूरत पड़े वो उसको यूज़ कर सके. बट ये सब रिजर्व का ये मतलब नहीं है कि वो एक्चुअल में एक्सपेंडिचर की है, बट कंपनी जब भी उसको रिजर्व के तौर पर लिखती है कंपनी उसको शो कर देती है कि प्रॉफिट घट गया, बट एक्चुअल में प्रॉफिट नहीं घटा होता है, वो बस हम उसको एज अ सेविंग रख देते हैं, कंपनी उसको एज अ सेविंग रखती है, बट ये एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं है. तो
एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे क्या होगा, जो भी नॉन फंड आइटम है जहाँ पे कि एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं हुआ है वो सारे को हम एड बैक करते हैं। आप देख सकते हो आपका डेबिट साइड में क्या हुआ है, जितना भी डेप्रिसिएशन वगैरह है वो ऐड हुआ है, जितना भी आपका ये सब आइटम्स जो है आपका रिजर्व वगैरह जो बना है वो ऐड हुआ है, ठीक है, जो भी प्रोविजन या प्रपोज्ड वगैरह कुछ हुआ है वो सारा ऐड हुआ है, जहाँ पे एक्चुअल फ्लो ऑफ फंड नहीं होगा वो ऐड होगा, ठीक है। और दूसरा वो एडजस्ट होता है नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स से। नॉन ऑपरेटिंग का मतलब मैं क्या बोली, नॉन ऑपरेटिंग का मतलब होता है कोई भी ऐसा काम जो कि कंपनी का नहीं है। कंपनी का काम अगर एसेट बेचने का नहीं है और कंपनी अगर उसको बेच रही है, अगर कंपनी का काम नहीं है एसेट बेचने का और अगर कंपनी उसको बेच रही है, तो इट इज नॉन ऑपरेटिंग। ओके, सो नॉन ऑपरेटिंग का मतलब होता है कोई भी ऐसा काम जो कि कंपनी का नहीं है और अगर कंपनी उसको करके उनको कोई फ़ायदा हो रहा है या कंपनी के ऑपरेशन के विदिन नहीं आ रहा। यानी हम जनरली जब ऑपरेशन का बात करते हैं ना अकाउंटिंग में, तो ऑपरेशन का मतलब होता है टिल ए कंपनी प्रॉफिट अर्न करती है। इसका मतलब कंपनी का काम क्या है, वो कुछ एक चीज़ मैन्युफैक्चर करेगी, मैन्युफैक्चर करने में जो भी उसका एडमिनिस्ट्रेशन काम होगा वो एडमिनिस्ट्रेशन काम करेगी, उसको बेचने का काम करेगी और बेच के जो पैसा आया प्रॉफिट कैलकुलेट करेगी। उसके बाद उस प्रॉफिट का क्या किया जाता है, इट इज़ नॉट विद इन द ऑपरेशन ऑफ द कंपनी, ये टोटल फाइनेंशियल डिसीजन होता है, ठीक है। इसलिए अगर सोचो कि कंपनी डिविडेंड पेमेंट की, डिविडेंड का मतलब कि शेयर होल्डर को इंटरेस्ट दी, तो ये कंपनी ऑपरेशन के बाहर है, ये कंपनी का प्रॉफिट में नहीं आता। प्रॉफिट का बाद में क्या होता है, इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर योर फंड्स फ्लो, तो वो चीज़ नहीं आएगा, ठीक है। कंपनी के बाद जैसे मैं बोली कोई फिक्स्ड एसेट पड़ा है, कंपनी का कुछ काम नहीं आ रहा, वो मशीन को बेच दिया, तो कंपनी को क्या हुआ, उसमें लॉस हो गया। तो हम क्या करते हैं, जब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं उस लॉस को भी हम माइनस कर देते हैं, बट एक्चुअल में वो चीज़ माइनस वो नहीं होना चाहिए क्योंकि वो कंपनी को ऑपरेशन में नहीं था, ठीक है। तो एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जनरली प्रिपेयर होता है टू फाइंड आउट द फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन और फंड्स लॉस्ट इन ऑपरेशन, ठीक है। व्हेन इट इज़ अ केस कि आपका एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो है, अगर इट इज़ अ केस दैट आपका जितना भी नॉन फंड या नॉन ऑपरेटिंग आइटम है ये सारा आपका एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में एडजस्ट होगा, ठीक है। अगर आपका कोई नॉन फंड आइटम है जो कि आपका सब्ट्रैक्ट हुआ है वो आपका ऐड होगा, अगर कोई नॉन ऑपरेटिंग लॉस है या एक्सपेंडिचर है वो भी ऐड होगा, और अगर कोई नॉन ऑपरेटिंग आपका इनकम है और वो माइनस होगा, ठीक है। तो एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट इज प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट द फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन और फंड्स लॉस्ट इन ऑपरेशन, इट इज generally prepared after adjustment of your non-fund and non-operating item. I hope you people are clear कि आपका non-fund या non-operating क्या होता है, ठीक है। Okay, so ये जो आपका total statement था इसमें हम funds from operation, lost in operation समझ गए हैं, we have already discussed. नेट इंक्रीज एंड डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल था वो भी हम समझ गए हैं कि वो आपका स्टेटमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल में बनता है, शेयर कैपिटल, ठीक है, आपका वर्किंग कैपिटल में बनता है। और ये जो आपका सोर्सेस है, बाकी जो सोर्सेस दिखा रहा है आपका, शेयर कैपिटल से पैसा कैसे आया, इशू ऑफ शेयर कैपिटल यानी इशू करने से पैसा आया, इशू ऑफ डिबेंचर हुआ, या लॉन्ग टर्म हम कुछ लोन आइदर बैंक या इंस्टीट्यूशन से लिए उससे पैसा आया, या हम कुछ फिक्स्ड एसेट बेचे उससे पैसा आया, ठीक है, या हम कहीं पे इन्वेस्टमेंट किए हैं हमको डिविडेंड या इंटरेस्ट मिला उससे पैसा आया, तो जनरली इट इज़ शोइंग वेयर फ्रॉम द कंपनी इज गेटिंग मनी और फंड। एन एप्लीकेशन मीन्स वेयर द कंपनी इज यूजिंग, अगर कंपनी सोचो कि शेयर कैपिटल अगर लिया है कंपनी उसको रिफंड किया, वापस किया पैसा, देन इट इज़ नोन एज रिडम्पशन। अगर कुछ लोन लिया था पब्लिक से फिर वो उसको रिटर्न किया, देन इट इज़ अ केस ऑफ रिडम्पशन। अगर कंपनी बैंक से लोन लिया था या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया था एंड दे नीड टू रिटर्न, तो इट इज़ रीपेमेंट। अगर कुछ करंट एसेट या फिक्स्ड एसेट कंपनी खरीदी है, मशीन खरीदी या नया टेक्नोलॉजी खरीदी या कोई कुछ खरीदी, तो उसके लिए कंपनी पेमेंट कर रही है, कंपनी कुछ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स कर रही है,
ठीक है, या कंपनी अब किसी इंटरेस्ट में पेमेंट कर रही है, डिविडेंड में पेमेंट कर रही है, टैक्स पे कर रही है, तो देन इट विल ऑल बी एप्लीकेशन ऑफ फंड। इसीलिए एक बात इम्पॉर्टेंट है जिसको आप याद रखिएगा कि जब भी आप स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड बनाते हो, एट दैट टाइम द टोटल ऑफ योर एप्लीकेशन एंड सोर्सेज विल ऑलवेज बी इक्वल। द रीज़न इज जितना पैसा होगा, जितना सोर्स होगा, आप उतना ही एप्लीकेशन में यूज़ कीजिएगा। फॉर दैट रीज़न इन केस ऑफ योर स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड, द टोटल ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन इज विल ऑलवेज टैली, इट विल ऑलवेज बी इक्वल। और अगर वो इक्वल नहीं हो रहा है, दैट मीन्स देयर इज समथिंग रॉन्ग यू हैव डन। आई होप यू आर क्लियर विद द स्टेप्स। पहला स्टेप है स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल, सेकेंड स्टेप है आपका स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड। ठीक है, नाउ यू कैन से दिस क्वेश्चन, इसको मैं ऑलरेडी आपको दिखाई थी बिफोर व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट योर स्टेटमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल चेंजेस। यू कैन सी दैट हियर यू आर गिवन विद द बैलेंस शीट ऑफ टू कंपनी फॉर द ईयर 2006 एंड 2007। ओके, हियर वी आर इन द लाइबिलिटी साइड गिवन विद शेयर कैपिटल विच इज अ फिक्स्ड लाइबिलिटी, देन यू हैव अ sundry creditors, and then we have profit and loss account. Profit and loss account means this is the account which has to be adjusted. ठीक है, adjusted profit and loss account इसी profit and loss account से बनता है. Then you can see in the asset side you are given with plant and machinery, furniture, stock, debtors, cash. Most important hint एक दे रही हूँ, whenever you get a question regarding your funds flow, first of all identify the current assets and liabilities and fixed assets and liabilities. Okay, most important is first of all identify your current assets and liabilities and fixed assets and liabilities. Important, kyunki whatever current assets and liabilities will be there, it will be treated in your working capital, and whatever fixed assets and liabilities are there, that will be treated in your sources and application. Generally aapka koi bhi fixed asset ya liability or profit and loss account, ये सारा आपका वर्किंग कैपिटल में शो होता है, सॉरी वर्किंग नोट एक रफ बनता है जहां पे कि ये सारा शो होता है। यू कैन सी हियर कि आपका शेड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल ऑलरेडी हम डिस्कस कर लिए थे कि वो आपको शो करेगा कि आपका इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज हुआ है वर्किंग कैपिटल। ठीक है, इट विल गिव यू एन आइडिया वेदर देयर इज एन इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल और अ डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। ठीक है, जस्ट सी इट वंस, आपका जो शेड्यूल ऑफ चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल है, आप देख सकते हो कि आपका जो वर्किंग कैपिटल है, विच आई सेड इट इज़ द डिफरेंस बिटवीन योर करंट एसेट एंड लाइबिलिटी। आप 2006 का कॉलम देखो, 2006 में हमारा टोटल करंट एसेट आया है 3,55,000 और आपका करंट लाइबिलिटी आया है 1,00,000। ठीक है, तो जब हम उसका डिफरेंस देते हैं, हमारा डिफरेंस आ रहा है या नेट वर्किंग कैपिटल आ रहा है आपका 2,55,000। ठीक है, आप जब 2007 को देखोगे, दैट इज़ द करंट ईयर, ठीक है, जिसके साथ आपका कंपैरिजन हो रहा है, यू कैन सी दैट योर करंट एसेट इज़ 425 एंड योर करंट लाइबिलिटी इज 355। आप देख सकते हो दैट योर वर्किंग कैपिटल हैज़ इंक्रीज्ड फ्रॉम 2,55,000 टू 3,55,000। Your working capital has increased from 2,55,000 to 3,55,000. That means there is an increase of 1,00,000 in your working capital. And if you remember, I said a net increase in working capital means it is an application of fund. आप नीचे में देख सकते हो आपका दूसरा statement बना हुआ है, that is the statement of sources and application of fund. आप इस sources and application of फंड में देख सकते हो एप्लीकेशन कॉलम में सबसे लास्ट में आपका लिखा हुआ है नेट इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। एंड आई सेड वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है डे टू डे एक्सपेंडिचर, और अगर ये एक्सपेंडिचर बढ़ता है, दैट मीन्स इट इज़ एन एक्सपेंडिचर टू द कंपनी, इट हैज़ इंक्रीज द आउटफ्लो ऑफ फंड, इसीलिए ये आपका एप्लीकेशन में लिखा हुआ है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको शेयर कैपिटल देखना है। आप शेयर कैपिटल देख सकते हो 3,00,000 to 4,00,000 हुआ है, यानी कि कंपनी और इशू किया है और कंपनी को पैसा मिला है। फॉर दैट रीज़न ये आपका सोर्सेज साइड में लिखा हुआ है इशू ऑफ शेयर कैपिटल, दैट इज़ 1,00,000। ठीक है, आपका फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन में बोली थी इट इज़
ये आपको फंड्स फ्रॉम या फंड्स लॉस्ट आपको मिलेगा एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जब आप ड्रॉ करोगे, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया हुआ है 15,000-30,000, ठीक है, और हमको एडजस्ट करना है अगर आपका कोई भी आइटम इधर उधर दिया है तो। तो हम जब एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, इसमें कुछ एडजस्टमेंट्स नहीं दिया हुआ है, ये सिर्फ नॉर्मल एक क्वेश्चन है, तो इसमें आप देख सकते हो आपका 15,000 डिफरेंस आया। सो इट इज़ योर फंड्स फ्रॉम ऑपरेशन जो कि आपका 15,000 में लिया गया है बिकॉज इट इज़ अ सोर्स जहाँ से कंपनी को पैसा मिला। आप फिर देख सकते हो आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है प्लांट एंड मशीनरी 50,000 था और इस साल 60 हुआ है, यानी कंपनी क्या किया है आपका 10,000 का एक्स्ट्रा प्लांट एंड मशीनरी खरीदा है। सो इट्स एन एप्लीकेशन, ठीक है, परचेज ऑफ प्लांट एंड मशीनरी इज एन एप्लीकेशन ऑफ फंड। उसी तरीके से फर्नीचर जो कि 15,000 था वो अभी 10,000 हो गया, सॉरी 10,000 था वो अभी 15,000 हो गया, यानी कंपनी फर्नीचर भी 5,000 का एक्स्ट्रा खरीदा है, ठीक है। तो आप अभी देख सकते हो एज आई सेड दैट इन केस ऑफ योर स्टेटमेंट ऑफ सोर्सेज एंड एप्लीकेशन ऑफ फंड द टोटल ऑफ बोथ द साइड्स विल ऑलवेज टैली। तो आप देख सकते हो दैट हियर द एप्लीकेशन एंड सोर्सेज बोथ आर इक्वल। आई होप यू आर क्लियर विद द फंड्स फ्लो स्टेटमेंट। हेलो, हेलो, एम आई ऑडिबल? हाँ सुनाई दे रहे तू? हेलो, ओके, लेट्स स्टार्ट विद द लास्ट टॉपिक ऑफ योर ब्लॉक 4, दैट इज द कैश फ्लो स्टेटमेंट। व्हाट इज कैश फ्लो स्टेटमेंट? कैश फ्लो स्टेटमेंट मीन्स दिस स्टेटमेंट इज प्रिपेयर्ड फॉर द कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। हम जब फंड्स फ्लो का बात करते हैं, फंड्स फ्लो में क्या क्या होता है, ये एक ब्रॉडर टर्म है। फंड्स फ्लो का मतलब जहाँ पे आपका कैश भी आएगा, बैंक भी आएगा, क्रेडिट में अगर कुछ ट्रांजेक्शन हुआ है जैसे कि आपका सन्ड्री डेटर्स या आपका बिल रिसिवेबल, जितना भी आपका करंट एसेट है भले वो कैश हो या ना हो, एवरीथिंग विल कम। यानी कि जो एक्रूअल होता है वो भी, कैश मिला हो या ना हो बट सन्ड्री डेटर है वो भी आएगा, बिल्स रिसिवेबल भी आएगा, अकाउंट्स रिसिवेबल भी आएगा, ठीक है। बट कैश फ्लो का मतलब होता है ओनली रिलेटेड टू कैश एंड इक्विवेलेंट। व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट का मतलब होता है कैश और आपका बैंक बैलेंस, ठीक है, कैश एंड बैंक बैलेंस। सो कैश फ्लो स्टेटमेंट इज जनरली प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट द मूवमेंट ऑफ कैश एंड टू फाइंड आउट द बैलेंस ऑफ कैश। रीजंस कि आपका कैश जो अगर बढ़ा है या घटा है, तो व्हाट आर द रीजंस फॉर द चेंजेस इन द कैश फ्लो। आपका इनफ्लो और आउटफ्लो में कोई डिफरेंस है, आपका पिछले साल का इनफ्लो आउटफ्लो में कोई डिफरेंस था, इस साल कुछ और है, तो आपका कैश या बैंक बैलेंस जो भी चेंजेस हुआ है वो किस वजह से चेंज हुआ है। जब हम सिर्फ आपका कैश और बैंक रिलेटेड डेटा जानना चाहते हैं, रीजंस जानना चाहते हैं, तो हम उसको प्रिपेयर करते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट में, ठीक है। मैं ऑलरेडी हैव गिवन यू, यू नो दिस इज अ स्लाइड विच इज शोइंग व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन योर कैश फ्लो एंड फंड्स फ्लो। कैश फ्लो इज अ नैरोअर कॉन्सेप्ट बिकॉज ये कैश को ही सिर्फ समझता है कि ये कंपनी का क्यों कैश बढ़ा या घटा या बैंक बैलेंस क्यों बढ़ा या घटा, वो सिर्फ इसका रीजन ही देता है। पर जब हम फंड्स फ्लो बनाते हैं वो आपको कैश हो या कुछ चीज़ क्रेडिट में हुआ हो, वो हर एक चीज़ का इंफॉर्मेशन देता है कि व्हाट इज द रीज़न फॉर चेंजेस इन योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट जो है ये ओनली बेस्ड ऑन कैश बेसिस, क्योंकि वो कैश को लेके ही हो रहा है, और आपका जो फंड्स फ्लो है वो एक्रूअल बेसिस पे, क्योंकि मैं टर्म यूज़ कर रही हूँ सन्ड्री डेटर, मैं टर्म यूज़ कर रही हूँ बिल रिसिवेबल, बिल्स पेबल, सन्ड्री क्रेडिटर्स। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आपको पैसा मिला नहीं है बट आप ऑलरेडी कुछ गुड्स बेच चुके हो, बट वो डेटर वो आपके लिए एक प्रॉपर्टी है, आपके लिए एसेट है, ठीक है। तो आपका फंड्स फ्लो जो है वो एक्रूअल बेसिस पे है, पैसा जब मिलेगा फिर भी ये आज के डेट में आपका प्रॉपर्टी है। बट कैश फ्लो स्टेटमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ कैश बेसिस पे ही चलता है, ठीक है।
आपका जब भी हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं हमको कोई भी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं होता, इसीलिए हम, क्योंकि आपको याद हो हम जब बात करते हैं वर्किंग कैपिटल का, हम करंट एसेट करंट लाइबिलिटी सब बात करते हैं, बट हमको इन केस ऑफ कैश फ्लो में सिर्फ और सिर्फ कैश और बैंक बैलेंस से ही मतलब है। इसीलिए इन केस ऑफ योर कैश फ्लो हम वी डू नॉट प्रिपेयर एनी वर्किंग कैपिटल चेंजेस, बट आपका फंड्स फ्लो पे बनता है, ठीक है। तो आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट का मतलब होता है इट इज अ स्टेटमेंट प्रिपेयर्ड टू फाइंड आउट द रीजंस व्हाई देयर इज अ चेंज इन द इनफ्लो एंड आउटफ्लो ऑफ कैश। ओके, वी हैव टू मेथड्स ऑफ फाइंडिंग आउट द कैश फ्लो एनालिसिस करने के लिए, टू स्टेटमेंट्स वी हैव, वन इज अ डायरेक्ट मेथड, द अदर इज एन इनडायरेक्ट मेथड, ठीक है। वन इज अ डायरेक्ट मेथड एंड अनदर इज अ इनडायरेक्ट मेथड। जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है इट हैज थ्री ब्रॉड कैटेगरीज, वन इज कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, अदर इज कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी एंड थर्ड वन इज कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। एज आई सेड कि हमारा दो मेथड होता है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट, ये जो डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट मेथड है ये सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी के लिए ही है। इसका मतलब है कि आपका इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज जो कैलकुलेट होगा वो दोनों ही मेथड के लिए सिमिलर है। आपका जो मेथड डायरेक्ट वे में कैलकुलेशन के लिए यूज़ हो रहा है वही मेथड इनडायरेक्ट वे के लिए भी यूज़ होगा, बट आपका ऑपरेटिंग के केस में ही आपका कैलकुलेशन जो है डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड के लिए अलग है। एज यू कैन सी इफ इट इज़ अ केस ऑफ डायरेक्ट मेथड, आप देख सकते हो ऑपरेटिंग में आपका पहले है कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर, यानी कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी का मतलब है एक कंपनी अपना एक्चुअल ऑपरेशन से कितना कैश पाया। जनरली इट इज़ प्रिपेयर्ड टू कैलकुलेट द कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो। कंपनी का इनफ्लो एक ऑपरेशन में कहाँ से होगा, जब वो गुड्स बेचेगा। कंपनी का काम है गुड्स बेचो, तो वो गुड्स बेचकर जो भी कंपनी को पैसा मिलता है दैट इज़ योर कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर, ये है कंपनी का इनफ्लो। कंपनी का आउटफ्लो क्या है, जब वो सप्लायर या जिससे वो खरीदा है, ठीक है, सप्लायर को पेमेंट करता है या फिर एम्प्लॉइज को पेमेंट करता है जो कि एक्चुअल ऑपरेशन में काम कर रहे हैं, लेबर्स को पे कर रहा है, सैलरी पे कर रहा है, वेज पे कर रहा है, ठीक है, आपका इलेक्ट्रिसिटी पे कर रहा है जहाँ पे कि आपका टोटल प्रोडक्शन का काम चल रहा है, आपका जो भी ट्रांसपोर्टेशन का काम चला, ट्रांसपोर्टेशन हुआ, लोडिंग हुआ, अनलोडिंग हुआ, ये सब में जो खर्चा हुआ, ठीक है। तो आपका कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर का मतलब है बेच कर जो भी कंपनी को इनकम हुआ दैट इज़ इनफ्लो, और आउटफ्लो का मतलब है कंपनी जो भी सप्लायर को पेमेंट कर रही है या एम्प्लॉयज़ को पेमेंट कर रही है वो आउटफ्लो में जितना आया, ठीक है। तो आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटीज व्हेन यू कैलकुलेट फ्रॉम अ डायरेक्ट मेथड देन यू टेक इनटू अकाउंट द कैश इनफ्लो फ्रॉम योर सेल एंड कैश आउटफ्लो आफ्टर पेमेंट टू द सप्लायर्स एंड एम्प्लॉयज, ठीक है। वो आपको देगा कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन, उस कैश से आप माइनस करोगे इनकम टैक्स पेड, उसके बाद आपको मिलेगा, ठीक है, कैश फ्लो बिफोर एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स। अगर कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम हुआ है जैसे कि कंपनी कुछ टैक्स दिया था, कंपनी को वो रिफंड मिला, टैक्स ज़्यादा पे कर दिया था उसको कुछ रिफंड मिला, ठीक है, तो ये सब एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम है। तो अगर कंपनी वो सब कुछ पैसा पाए उसको ऐड करके जो आपको मिलेगा दैट विल बी योर कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी। ये है आपका डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड का मतलब होता है आपको डायरेक्टली दे दिया जाएगा कि आपको सेल करके कितना इनफ्लो हुआ और आपका आउटफ्लो एक्सपेंडिचर करके कितना हुआ, ठीक है। इनडायरेक्ट मेथड में क्या होता है, आपको ये दिया नहीं होता है कि कंपनी कितना बेचा या कंपनी का क्या एक्सपेंडिचर हुआ, आपको एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया जाएगा, ठीक है, या फिर आपको एक नेट प्रॉफिट का अमाउंट दिया जाएगा कि कितना हुआ है। आपको क्या करना है, आपको एडजस्टमेंट करना है नॉन फंड और नॉन ऑपरेटिंग आइटम। अगर आपको याद हो अभी हम डिस्कस किए थे एडजस्टेड पीएल में अबाउट योर नॉन फंड एंड नॉन ऑपरेटिंग आइटम, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका नेट प्रॉफिट अगर आपको दिया है आपको लेना है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स, ठीक है, और जितना भी आपका नॉन फंड या नॉन कैश आइटम्स है और नॉन ऑपरेटिंग आइटम है, अगर कोई एक्सपेंडिचर हुआ है
आप उसको ऐड करोगे। अगर कोई आपका प्रॉफिट हुआ है आउट ऑफ नन ऑपरेटिंग आइटम तो आप उसको भी माइनस करोगे, ठीक है। वो आपको देगा आइडिया कि कंपनी का एक्चुअल कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग आइटम कितना हुआ है। वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, इफ इट इज अ केस ऑफ डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड में आपको ऑलरेडी डायरेक्टली दिया जाएगा कि कंपनी का सेल करके कितना कैश आया, ठीक है, या फिर वो कंपनी कितना एक्सपेंडिचर की है अपना ऑपरेशन के लिए, यानी सप्लायर को पेमेंट करना या एम्प्लॉयज़ को पेमेंट करना। उस डिफरेंस को आप जब लोगे तो आपको मिलेगा कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। उससे आप सब्ट्रैक्ट करोगे इनकम टैक्स और जितना एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम है उसको आप एडजस्ट करोगे तो आपको मिल जाएगा कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी। बट कभी अगर आपको ये डायरेक्ट अगर इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है, आपको बस एक नेट प्रॉफिट दिया हुआ है या नेट लॉस कंपनी का कितना हुआ है दिया है, तो आपको क्या करना है, जितना भी नॉन कैश या नॉन ऑपरेटिंग आइटम है जो कि हम ऑलरेडी एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डिस्कस किए थे, वो सारा को आपको एडजस्ट करना है। अगर कंपनी कोई भी नॉन फंड या नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर की है जो कि कंपनी का काम नहीं है, तो आप उसको नेट प्रॉफिट में ऐड करोगे। और अगर कंपनी कोई भी ऐसा नेट ऑपरेटिंग इनकम पाई है जो कि कंपनी का काम नहीं है, नेट प्रॉफिट में ऐड किया गया था, अब आप उसको माइनस करोगे, ठीक है। तो वो आपको देगा कि एक्चुअल कंपनी का नेट कैश कितना फ्लो हुआ है फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी। आई थिंक यू पीपल आर क्लियर विथ आपका डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट, ठीक है। तो ये आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी रहा। सेकेंड पार्ट है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का मतलब है, सिंपल वर्ड में बोल रही हूँ, इन्वेस्टिंग का मतलब होता है एनीथिंग रिलेटेड टू योर एसेट। अगर कंपनी कोई फिक्स्ड एसेट, अगर कोई कंपनी फिक्स्ड एसेट खरीद रही है, ठीक है, जैसे कि मशीन खरीदी, कोई फर्नीचर खरीदी या ये सब खरीद रही है, तो कंपनी का एक्सपेंडिचर हो गया, तो वो आपको माइनस करना है। अगर सोचो कि कंपनी के पास एसेट वगैरह है, फर्नीचर है, कंपनी इसको बेच दी तो कंपनी को पैसा मिला। तो अगर कंपनी का इनफ्लो हो रहा है फिक्स्ड एसेट्स को बेच के तो आप उसको ऐड करोगे। अगर कंपनी का कोई आउटफ्लो हो रहा है उसको खरीद के तो आप उसको माइनस करोगे, ठीक है। कंपनी क्या करती है, कभी कभार दूसरे जगह इन्वेस्टमेंट करती है तो कंपनी को इंटरेस्ट मिल रहा है। तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का सिंपल मीनिंग यही है, कुछ भी रिलेटेड टू योर एसेट। अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, वो इन्वेस्टमेंट भी आपके लिए एक फिक्स्ड एसेट है, तो आपको उसमें इंटरेस्ट मिला, तो कंपनी के लिए ये क्या हुआ, एसेट है, प्रॉपर्टी है, मिला, तो कंपनी उसको ऐड करेगी। कंपनी एसेट बेचती, उसको पैसा मिला, वो भी ऐड होगा, ठीक है। और अगर कंपनी खरीद रही है, यानी कि एप्लीकेशन है, आउटफ्लो हो गया, तो आप उसको माइनस करोगे। तो ये आपको आइडिया दे देगा अबाउट कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। एंड द लास्ट वन इज कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग। फाइनेंसिंग एक्टिविटी जनरली होता है आपका रिलेटेड टू लाइबिलिटीज। लाइबिलिटीज क्या होता है, सिंपल चीज, जैसे कि कंपनी शेयर कैपिटल इशू की मतलब पब्लिक से पैसा ले, पब्लिक से जब पैसा लेती है कंपनी के लिए वो इनफ्लो है, बट जब वो पब्लिक को पैसा रिटर्न करती है तो वो कंपनी के लिए आउटफ्लो है, यानी कंपनी पेमेंट कर रही है। कंपनी को शेयर होल्डर्स को इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ता है, जिसको हम डिविडेंड बोलते हैं, तो वो कंपनी के लिए आउटफ्लो है। कंपनी अगर किसी बैंक से लोन ली है, अगर अभी इशू की लोन, तो कंपनी के लिए पैसा आया, बट वो लोन के लिए फिर कंपनी इंटरेस्ट पे कर रही है, ठीक है, तो वो आपका आउटफ्लो है। समझ पाया? तो आपका, वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, ऑपरेटिंग एक्टिविटी आपका जो तीन पार्ट है, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज मीन इट इज़ अ कैलकुलेशन फॉर एवरी ऑपरेटिंग एक्टिविटी ऑफ अ कंपनी, जो कि कंपनी का काम है और उससे कंपनी कितना कैश इनफ्लो की है या आउटफ्लो की है या नेट क्या फिगर है, वो आपको फाइंड आउट करना है। इन्वेस्टिंग का मतलब होता है इट इज़ रिलेटेड टू योर एसेट। एसेट को बेचा गया है या एसेट को खरीदा गया है या उस एसेट में इन्वेस्टमेंट करने से इंटरेस्ट मिला है, वो चीज़ को आपको ध्यान में रख के अगर एक्सपेंडिचर हो रहा है माइनस करोगे, इनकम हो रहा है ऐड करोगे। और फाइनेंसिंग का मतलब होता है एनीथिंग रिलेटेड टू योर लाइबिलिटीज़। अगर कंपनी कोई शेयर कैपिटल ले रही है, इशू कर रही है, कंपनी को पैसा मिल रहा है, अगर उसको रीपेमेंट कर रही है तो कंपनी दे रही है, अगर कंपनी इंटरेस्ट पे कर रही है तो दे रही है, ठीक है। तो ये है आपका अबाउट योर ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग। इसका जो भी आपको नेट फिगर आएगा वो होगा नेट इंक्रीज या डिक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ठीक है।
उसमें आपको ऐड करना है ओपनिंग बैलेंस ऑफ कैश, ठीक है, और आपको जो लास्ट फिगर मिलेगा दैट विल बी योर क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश, ठीक है। आई होप यू आर क्लियर विथ दिस पार्ट। आई विल बी जस्ट शोइंग यू एन इलस्ट्रेशन कि हाउ दिस कैन बी डन एंड इट कैन बी कैलकुलेटेड। हियर यू कैन सी दैट इन द इलस्ट्रेशन वी आर गिवन विथ अ समरी ऑफ कैश अकाउंट फॉर द ईयर 2008, ठीक है, जहाँ पे आपका ओपनिंग बैलेंस ऑफ कैश दिया है, क्लोजिंग बैलेंस दिया है, बैलेंस ऑन 31/3 यानी ये क्लोजिंग बैलेंस है, और आपका जो बैलेंस ऑन 1/4 है, ठीक है, ये आपका ओपनिंग बैलेंस है, ये आपको दिया हुआ है। आपको दिया हुआ है इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर, रिसीव फ्रॉम कस्टमर, सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट, ठीक है। आपको फिर दिया है पेमेंट ऑफ सप्लायर, परचेज ऑफ फिक्स्ड ओवरहेड, वेज सैलरी, टैक्सेशन, डिविडेंड, रिपेमेंट बैंक एट्सेट्रा। मैं इंपॉर्टेंटली आपको आइडेंटिफाई कर दे रही हूँ, ये जो आपका ओपनिंग बैलेंस है वो आपका लास्ट लाइन में आएगा, क्लोजिंग बैलेंस है आपको कहीं पे नहीं लिखना है। आप जब सारा चीज़ को एडजस्ट कर लोगे ना तो आपका जो बैलेंसिंग फिगर होगा इट विल बी इक्वल टू योर क्लोजिंग बैलेंस, ठीक है, इसलिए क्लोजिंग बैलेंस आपका एंड में आ जाएगा, ठीक है। आपका जो इक्विटी शेयर है, आई सेड कि जो भी आपका रिलेटेड टू लाइबिलिटीज है वो सारा आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, तो इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, यानी पैसा आपको मिला है, इट विल बी एडेड। ऊपर से आप यहाँ पे देख सकते हो डिविडेंड पे हुआ है, ठीक है, तो ये भी आपका फाइनेंसिंग है। आप रिपेमेंट ऑफ बैंक लोन किए हो, ये भी फाइनेंसिंग है, ठीक है। आप उसके बाद देखो आपका, मैं बोली कि जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी होता है, इसका मतलब एसेट होता है। आप एसेट पे देखो, आपका कस्टमर सॉरी आपका फिक्स्ड एसेट बेचे वो आपका एसेट है, आप उसको इन्वेस्टिंग में लोगे। आपका फिर यहाँ पे परचेज फिक्स्ड एसेट किए, ये भी इन्वेस्टिंग में जाएगा, ठीक है। आपका उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे आपका दिया हुआ है पेमेंट ऑफ सप्लायर, रिसीव फ्रॉम कस्टमर, ये इन्फॉर्मेशन से पता चल रहा है दैट इट इज़ अ केस ऑफ डायरेक्ट मेथड, क्योंकि आपको डायरेक्टली दे दिया गया है कि कंपनी को कितना कैश मिला है कस्टमर से, और कंपनी सप्लायर को कितना पेमेंट किए है, ओवरहेड कितना पेमेंट किए है, वेज सैलरी कितना दी है, टैक्स कितना दी है। क्लियरली ये एक केस है डायरेक्ट मेथड का, क्योंकि ऑलरेडी इसमें दिया गया है कि कस्टमर को कितना पैसा मिला और वो कितना पेमेंट किया है, ठीक है। नाउ यू कैन सी हाउ इट इज़ कैलकुलेटेड। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव आइडेंटिफाइड, तो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग आपको लिखना है कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर जितना अमाउंट है, कैश पेड टू सप्लायर एंड एम्प्लॉय, सप्लायर एंड एम्प्लॉय में क्या हुआ, आपका सप्लायर 4000, परचेज सॉरी ओवरहेड एक्सपेंसेस 400, वेज एंड सैलरी 200, ठीक है, तो टोटल आपका 4600, तो आपका कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन आ गया है 1000, डन। तो ये, और आपका उसके बाद इनकम टैक्स कंपनी पे की है 500, तो इट विल बी डिडक्टेड, तो आपका नेट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी हो गया 500। फिर है इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग इट्स रिलेटेड टू योर एसेट, एसेट यू कैन सी कंपनी आपका सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट की है तो कंपनी को पैसा मिला है, तो इट विल बी एडेड। कंपनी परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट की है तो वो माइनस होगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट ऐड हुआ है 200, परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट माइनस हुआ है 400, ठीक है, तो आपका नेट कैश यूज इन इन्वेस्टिंग एक्टिविटी 200 माइनस फिगर में आया है, ठीक है, डन। उसके बाद आपका है फाइनेंसिंग एक्टिविटी, फाइनेंसिंग का मतलब होता है रिलेटेड टू लाइबिलिटी। आप देख सकते हो कंपनी हैज इशूड इक्विटी शेयर, यानी कंपनी पैसा मिला, इट विल बी एडेड। उसके बाद कंपनी हैज पेड डिविडेंड एंड रीपेमेंट ऑफ बैंक लोन, ये आपका माइनस होगा, ठीक है। सो यू हियर यू कैन सी फाइनेंसिंग में आपका इक्विटी शेयर्स ऐड हुआ है जो भी आपको मिला है, डिविडेंड पे हुआ है वो माइनस हुआ है, रिपेमेंट ऑफ बैंक लोन हुआ है माइनस हुआ है, तो नेट कैश यूज इन फाइनेंसिंग है आपका माइनस 100, ठीक है। तो आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आया है 500, इन्वेस्टिंग से नेगेटिव फिगर आया है 200, और आपका फाइनेंसिंग से भी नेगेटिव फिगर आया है 100। तो आपका नेट इंक्रीज इन कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना होगा, 500 माइनस 200 माइनस 100, दैट इज योर 200। आप देख सकते हो क्वेश्चन में आपका ओपनिंग बैलेंस एज आई सेड वो दिया हुआ है 100, तो आपको क्या करना है, वो 100 को इसमें ऐड करना है, और जो लास्ट फिगर है दैट इज योर क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश,
और आप देख सकते हो क्लोजिंग बैलेंस ऑफ कैश यहाँ पे 300 आया है एंड इट इज इक्विवेलेंट टू योर बैलेंस शीट प्रोवाइडेड और द कैश अकाउंट प्रोवाइडेड इन द क्वेश्चन. आपका यहाँ भी 300 है. अगर आपका क्लोजिंग मैच करता है विथ द सोल्यूशन, आपका सॉल्व्ड क्वेश्चन अगर मैच करता है विथ योर इलस्ट्रेशन क्वेश्चन का, जो भी आपका जो क्वेश्चन दिया गया है उसका क्लोजिंग बैलेंस के साथ, यानी आप जो कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाए हो इट इज़ करेक्ट. सो दिस इज ऑल अबाउट योर कैश फ्लो स्टेटमेंट. सो आई थिंक आई हैव कवर्ड मोस्ट ऑफ द थिंग्स इन केस ऑफ योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. या वी डिस्कस्ड अबाउट कंपेटिटिव ट्रेंड, कॉमन साइज, फंड्स फ्लो, कैश फ्लो. अब बस कुछ कुछ चीज़ें हैं उसको प्लीज़ याद रखिएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है. आपका वर्किंग कैपिटल चेंजेस, उसका इम्पैक्ट क्या होता है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, सो यू शुड रिमेंबर दैट. आपका डायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट मेथड, एडजस्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का मतलब क्या है, नन फंड क्या है, नन ऑपरेटिंग क्या है, दीज टर्म्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ योर cash flow and fund flow. I'm done now. I think I have completed. If you have doubts, you may ask. Thank you. Thank you so much, madam. May I request all learners, if you have any question, please unmute your mic and you can ask your question directly to our resource person. If you want, I can even share the slide. Madam, there is a question. Yes, sir. Should I read out? Please explain the indirect method of cash flow statement. Okay. One sec. Let me present. Dear learners, you are encouraged to ask questions. Either you can unmute your mic or otherwise you can write your questions on the chat box to get clarified. So this is a question from Priyasi Nilamadam. So your question will be answered. So if the slide, is the slide visible? No. No, okay. Check. Now it is visible. Okay. Yes. Priyashri,
Okay, listen. Indirect method means that in case of your indirect method, you won't be given any information directly ki company kete sold korichi goods ki kete company kete expenditure korichi either by paying your employees okay or your laborers kete se payment korichi. This kind of information won't be given. The information given will be, you will be given a net profit or a net loss what the company has earned. ঠিক আছে, সেটা আইদার ইউ উইল বি গিভেন ইন আ ফর্ম অফ প্রফিট অ্যান্ড লস অ্যাকাউন্ট। সো হোয়াট ইউ উইল হ্যাভ টু ডু, ও নেট প্রফিট দ্যাট ইউ উইল বি টেকিং, ইউ উইল হ্যাভ টু অ্যাডজাস্ট ইট উইথ ইউর নন ক্যাশ অ্যান্ড নন অপারেটিং আইটেম। ঠিক আছে, ইনডাইরেক্ট মেথড কা মতলব হোতা হ্যায় কি আপকো কুছ ভি ডাইরেক্ট ইনফরমেশন নেহি দিয়া হোগা কি এ কম্পানি কা কিতনা ইনকম হুয়া হ্যায় या कंपनी कितना बेचा है या कंपनी कितना एक्सपेंडिचर किया है। बस एक नेट प्रॉफिट का अमाउंट दिया होगा, उस नेट प्रॉफिट को आपको एडजस्ट करना है। एडजस्ट किससे करना है, अगर कंपनी कुछ भी नॉन ऑपरेटिंग आइटम की है, यानी कि कंपनी का जो काम नहीं है, अगर कंपनी कुछ फिक्स्ड एसेट बेच के कुछ लॉस की है, तो हम क्या करते हैं जनरली, अगर कंपनी कुछ बेच के लॉस वॉस कुछ भी करती है ना, उसको जनरली प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ले लिया जाता है, एक्सपेंडिचर माइनस किया जाता है। बट हम जब कैश फ्लो बनाते हैं तो हमको क्या एक्चुअल ऑपरेशन जानना है, तो हम क्या करेंगे, जितना भी ऐसा कोई आइटम है जो कि कंपनी का काम नहीं है और कंपनी करके उसमें एक्सपेंडिचर करके लॉस शो की है, हम उसको अभी वापस ऐड करेंगे। ठीक है, कंपनी अगर सोचो कुछ एक कंपनी के पास बहुत सारा न्यूज़पेपर आता है, ठीक है, बहुत सारा मैगजीन्स आता है, कंपनी कस्टमर के लिए मंगाए, गेस्ट के लिए मंगाए, वो पढ़ते हैं, बट उसको रखे तो रहेंगे नहीं। बहुत बार ऐसा घर में भी होता है, देखो एक सिंपल एग्जाम्पल देती हूँ घर का। एक घर का सोर्स ऑफ इनकम क्या है, फॉर एग्जाम्पल इफ़ अ फादर इज़ अ वर्किंग फादर, तो जो फादर ऑफिस जाके जो पैसा कमा रहे हैं, कंपनी का एक्चुअल काम वो है, और सॉरी एक घर का एक्चुअल इनकम वो है। ठीक है, कंपनी को घर को वहाँ से पैसा मिल रहा है, बट वो घर में सोचो कि बहुत सारा ऐसे न्यूज़पेपर्स मंगाया जाता है, तो कभी कभार क्या होता है, वो न्यूज़पेपर्स हम उसको तो जमा करके रखते नहीं, हम उसको ना रद्दी वाले को बेच देते हैं। तो जब हम रद्दी वाले को बेचते हैं, हमको पैसा मिलता है उससे, तो वो क्या होता है, उस समय जब हम रद्दी वाले को बेचते हैं, उससे भी तो घर में कुछ पैसा आता है, बट क्या वो घर का एकदम मतलब हमेशा वो क्या रेगुलर इनकम है, या हमेशा क्या घर का वो काम है कि वहाँ से पैसा आए। एक्चुअल वो घर का काम नहीं है कि वहाँ से रेगुलर इनकम नहीं आता, बट कुछ महीनों तक पड़ा था, हम उसको बेच दिए, हमको पैसा मिला। ठीक है, बट हमारा बट एक घर का एक्चुअल पैसा कहाँ से आना चाहिए, जब फादर काम कर रहे हैं वहाँ से जो सैलरी आए, घर का एक्चुअल इनकम वही है, बट वो रद्दी को बेच के अगर कुछ आ रहा है, वो एक अनयूजुअल थिंग है, वो नॉन रिकरिंग है, जो कि अचानक से एक्स्ट्रा पैसा आया, तो वो जो एक्स्ट्रा इनकम होता है ना, जो कि एक्चुअल कंपनी का काम नहीं होता, अगर उससे अगर कंपनी को कुछ एक्स्ट्रा इनकम वगैरह कुछ भी हो रहा है, तो कंपनी का क्या काम है कि कुछ भी ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम जो कि कंपनी का काम नहीं है, अगर करके उससे अगर कंपनी को कोई भी प्रॉफिट या लॉस हुआ है, उसको हम एडजस्ट करते हैं, ताकि कंपनी का एक्चुअल कैश कितना आया है फ्रॉम द ऑपरेशन, उसको हम फाइंड आउट कर सके। ठीक है, थैंक यू सो मच मैम। इज देयर एनी क्वेश्चन? Let's assume that there are no questions anymore. So at last, I would like to thank our resource person, Madam Apeksha Sahai, and I would like to thank our technical support, Mr. Rudra Pratap Das, who has given technical support throughout the session. So even our learners, because of all of you, this session is successful. So thank you so much. It was a concluding part of the this session. So I would request Apeksha ma'am to say a few words before we conclude. Thank you so much, sir. Actually, I really enjoy taking classes in OSOU. The reason being, students, sometimes they feel that they may ask, they may not ask, but they are actually
you know, coming into the classes, even before when I took the classes, you know, first session was little odd, wherein none of the students have come. But after that, I have marked that many of the students are attending the classes, they're asking, they're interacting, they're at least asking the questions. So I'm really thankful to you that you have given me the classes for OSAU. Thank you, sir. My pleasure, ma'am. It's a pleasure for us today too. So we look forward to have classes in the future, the same type, and all the learners, I hope it was an enlightening session for all of you. Whatever the ma'am has explained, it is in the black and white. So thank you so much all. Have a good day, and please disengage from this platform gradually. Thank you, sir.